वीवो Y91 का फ़ोन है जिसमें माइक, स्पीकर, रिंगर्स तीनों वर्क नहीं कर रहा है। सबसे पहले हम ये स्पीकर को खोलते हैं, उसको चेंज करते हैं और नेक्स्ट में सब बोर्ड को चेंज किया। सब बोर्ड में थोड़ा वाटर गया, उसको चेंज किया। अब इसमें नट लगाते हैं, फिर देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं होता है। जिन भाई को फ़ोन रिपेयरिंग के लिए हमारे पास भेजना है वो भेज सकते हैं। देखिए इस फ़ोन में स्पीकर और करने लगा है, माइक भी सही है और ईयर स्पीकर भी सही है। थैंक यू।